नमस्कार साथियों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, कहीं ना कहीं आप लोग ने न्यूज़ के माध्यम से या किसी वीडियो में आप लोग देखा होगा कि अब जो है जितने प्राथमिक विद्यालय हैं उनको बंद किया जा रहा है। अभी तक 27,764 विद्यालयों को बंद कर दिया गया है, प्राथमिक जितने विद्यालय हैं। अभी सबसे ज़्यादा दुख की बात ये है कि इसके खिलाफ किसी भी पार्टी के कोई भी नेता आवाज़ नहीं उठा रहा है, लेकिन हम सब चुप नहीं बैठेंगे। कल हम सब 8 तारीख को अपनी जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय स्वामी प्रसाद मौर्य जी के निर्देशानुसार हम सब कल कलेक्ट्री में जाकर ज्ञापन दिए हैं और अगर इस पर कार्रवाई की गई तो ठीक है, नहीं तो हम सब इसका आंदोलन आगे तक करेंगे और करते रहेंगे जब तक कि ये किसी की कोई पर्सनल लड़ाई नहीं है, ये सभी की लड़ाई है। इसमें ना कोई हिंदू ना कोई मुस्लिम, सभी के बच्चे पढ़ रहे हैं। अगर सरकारी स्कूलें जो है बंद कर दी जाएंगे तो कहाँ पे गरीब के बच्चे पढ़ेंगे। आप लोग इसके लिए आवाज़ उठाइए, आगे आइए, सामने आइए और अपने हक अधिकार की लड़ाई लड़िए। नहीं तो ऐसे ही हम सबसे सारे विद्यालय बंद होते रहेंगे और गरीब के बच्चे जो है नहीं पढ़ पाएंगे। और ये सरकार तो चाहती है कि पढ़ें, जब बच्चे पढ़ेंगे नहीं तो कैसे सवाल करेंगे। जब इनको पता नहीं रहेगा किस चीज़ के लिए क्या चीज़ हो रहा है क्या नहीं हो रहा, तो कैसे कोई किसी चीज़ के लिए आवाज़ उठाएंगे। हमारी आप सबसे यही अपील है, आप सब सामने आइए और इसके खिलाफ़ में आवाज़ उठाइए। नहीं अगर आज आवाज़ उठा पा रहे हैं तो आप लोग हमारे साथ खड़े होइए, आप लोग हमारा साथ दीजिए। हम सब इसकी लड़ाई लड़ेंगे। इसके लिए हमारी अपना जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय स्वामी प्रसाद मौर्य जी हमेशा खड़े हैं। क्या आप लोग चाहते हैं आपके बच्चे न पढ़ पाएँ? जिनके पास पैसे हैं वो तो प्राइमरी स्कूल में, अच्छे स्कूल में, महंगे स्कूल में अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं। क्या आप लोग नहीं पढ़ाना चाहते हैं अपने बच्चों को? तो इसके खिलाफ़ आवाज़ उठाइए, आप लोग साथ दीजिए। नमस्कार साथियों, आप लोग इस पर विचार ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।